चलो अडुळसा का काढ़ा बनाती है। इसके लिए पतीले को अच्छे से एकदम गरम करके लिया है। उसमें डाले हैं अळशी माने फ्लेक्स सीड। फिर एकदम वो ऐसे उसको फूटने लगी ऊपर कि इसमें डालना है पानी। जितना हमें काढ़ा बनाना है उसका डबल पानी डालना है। इसमें मैं डाल रही है अदरक, ब्लैक पेपर 8-10 और ये है अडुळसा का पाला। ये बहुत ही गुणकारी है। हमें सर्दी, खांसी, ज़ुकाम सबके लिए ये बहुत गुणकारी है। इसको धोकर मैंने थोड़े से छोटे जो पत्ते थे 3-4 उसको लिया है और उसको छोटे छोटे पीसेस करके इसमें डाला है। अभी ये अच्छे से उबल जाएगा। उसका आधा हमें बनाना है और इसमें अभी मैं डालेगी ज्येष्ठमध पाउडर। ज्येष्ठमध पाउडर एकदम आधा टीस्पून ही डालना है और सभी को अच्छे से मिला के लेना है। जैसे ही उबल आएगा और आधा हो जाएगा तब हमें बंद करना है और उसको स्टर करके हमें किसी को पीने के लिए जब देते हैं, जब सर्दी ज़ुकाम होता है, छोटे बच्चों को भी होता है, तो भी इसमें थोड़ा सा मध डालकर हमें पीना है। ये बहुत ही गुणकारी है। इसके लिए ऐसा पौधा हमें हर एक सोसाइटी में लगाना चाहिए। यह हमारा अडुळसा के पत्ती का काढ़ा तैयार हो गया है। अभी मैं मेरे पोते को दे रही है हनी डालकर। इसमें हम तुलसी के पत्ते भी ऐड कर सकते हैं तो इसका इफ़ेक्ट और भी अच्छा आएगा।